अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब व्लॉग। आज हम एक व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। एक मैंने आज पार्सल मंगवाया है Xpark से, ठीक है जी। अब इसकी हम करेंगे अनबॉक्सिंग और उसमें दिखाएंगे हमारे पास रिज़ल्ट कैसा निकला है और इसकी जो सेटिंग कैसी है जी। हमारी अनबॉक्सिंग शुरू हो गई है जी। और इसमें से जो सूरत हाल है, एक तो ये डाटा केबल निकल आई जी, वाइट कलर की डाटा केबल निकली है इसके साथ, और एक वाइट कलर का चार्जर निकला है इसके साथ, और उन्होंने सील पैक भेजा है। ये लो दो चीज़ें इनफिनिक्स वालों का जी। ऑफ़र अच्छी थी और कम वोल्टेज में भेजा उन्होंने। और इस पर सबसे बड़ी हदायत ये लिखी हुई है इन्होंने कि ये लो जी, बराए करम पैकेज खोलते वक्त वाज़िया वीडियो बनाएं ताकि कोई मसला मसाइल हो ये रिटर्न हो जाएगा जी। ठीक हो गया जी। अल्लाह हाफिज़। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आपका प्यार बताऊँगा, शुक्रिया। थोड़ा सा ना फिटिंग में आता है।